हेलो गाइस, तो जय श्री राम। नए ब्लॉग में आज लोगों को स्वागत है सर। तो आज हम बात करेंगे नई चीज़ पे। कल हमारा एक ब्लॉग था, वो ब्लॉग नहीं आ पाया। बगल में हमारे पड़ोस में किसी का सगाई थी, तो कल प्रोग्राम था, उसकी वजह से नहीं ब्लॉग बन पाया था गाइस। तो आज हम बात करेंगे डाइकिन BRV वन वे कैसेट। ठीक है गाइस, वन वे कैसेट के अंदर हम बात करेंगे आज नॉइस इशू। ठीक है गाइस, नॉइस इशू कोई छोटा इशू नहीं है। ठीक है, जिन्होंने कर रखा है उनके लिए गाइस छोटा इशू है, और जिन्होंने नहीं करा उनके लिए बहुत बड़ा इशू है गाइस। रीजन रीजन इसके अंदर काफ़ी चीज़ें होती है गाइस। कॉइल, ब्लोअर, एक्सपेंशन वाल। ठीक है गाइस, काफ़ी चीज़ें होती है, ग्रिल, बॉडी, काफ़ी चीज़ें होती है। अगर अगर ये आवाज़ करने लग जाएगा इस तो। ठीक है गाइस, तो आज हम बात करेंगे इसके अंदर। ये कॉइल है, ठीक है गाइस, और ये हमारा ब्लोअर है। कभी भी गाइस, और ट्रे लग रही है। इसके अंदर नॉइज इशू का ही का आता है। हर तरह के नॉइस इशू होते हैं गाइस, लेकिन जो मैंने फेस किया है वो आप लोगों ने कभी फेस किया है नहीं किया है, लेकिन फिर भी आपको अपडेट कर देता हूँ गाइस कि आने वाले टाइम में आप लोगों को दिक्कत ना हो वीडियो देख के। इसके अंदर क्या था गाइस, जब भी इंडोर कस्टमर ऑन करता था, इसका जो ब्लोवर था ना, ट्रे के पास, ये ट्रे हमारी है। ठीक है गाइस, इस ट्रे के ऊपर हल्का सा प्लेट होता है। ठीक है गाइस, इस प्लेट में हल्की सी प्लास्टिक होती है, वो प्लास्टिक में ब्लोवर टच होता था गाइस। रीजन रीजन था, यहाँ पे गाइस एक पेच होता है और यहाँ पे एक पेच होता है। ठीक है, जो कि कंपनी प्रोवाइड नहीं करती है, अलग से लगाना पड़ता है गाइस। ठीक है गाइस, ये तो कंपनी हमारा पेच दे देगी लगा के, इसके साथ अटैच करके देगी। इसमें एक वाशर लगता है, वाशर वॉशर। ठीक है गाइस, वॉशर कैसा होता है ये आपको लोगों को मैं बता देता हूँ। गाइस ऐसा होता है वॉशर। ठीक है गाइस, ये ऐसा वॉशर होता है, यू टाइप में होगा आपका। ये हमारा जो कट है वो इसके अंदर घुस जाएगा गाइस। तो जब इसके अंदर हम घुस देंगे तो कम से कम आधा इंची का हमारे लगभग फर्क आ जाएगा। इस बेस पे भी आ जाएगा, इस बेस पे भी आ जाएगा। ठीक है गाइस, वन वे कैसेट के अंदर हमारे दो तो ग्रिल को अटैच करने वाले, एक स्क्रू यहाँ आता है, दूसरा स्क्रू यहाँ आता है, तीसरा यहाँ आता है, चौथा यहाँ आता है गाइस, और एक हमारा यहाँ ग्रिल के पास आता है, और एक ये बैक साइड आता है फिल्टर के पास गई। तो 1 2 3 4 5 6। ठीक है गाइस, तो इन सब पे आपको वॉशर लगाना है। क्या लगाना है? वॉशर। इस पे आप वॉशर लगा लोगे, इन पे आपके पास अवेलेबल नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास गोल वाले वॉशर भी आते हैं, वो भी आप यूज कर सकते हैं गाइस। ऐसा नहीं कि आपको यही वॉशर लगाना है, ये मार्केट में अवेलेबल नहीं होता है, आपको यही वॉशर मिलेगा। तो आप 1 से 2 पीस छोटे वाले लाके लगा सकते हैं इसके अंदर, जिसके अंदर से नॉइस इश्यू बार बार के प्रॉब्लम आपको खत्म हो जाएगा। क्योंकि आप लगा के जाओगे, फैन स्पीड आपने कस्टमर ने 1 से 1 पे कर रखा है तो धीरे चलेगा, वो तो आवाज़ नहीं करेगा। कस्टमर ने वॉल्यूम तेज कर दी, फैन स्पीड तेज कर दी, ये काफ़ी तेज कट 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 आवाज़ करता है। तो इसको ये होल्ड करने के लिए होता है गाइस। इससे आप आधा इंच उठ जाएगा ये इंच, इधर लगा दो, इधर लगा दो। उसके बाद जब आप ग्रिल पैक करो, एक यहाँ लगाना है, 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 यहाँ 6 लगाना, 6 7 8 8 के आधा इंची के लगभग इतना सूद भर का फर्क होता है इसी वॉशर। तो आप उस वॉशर को लाके इन पे सब पे लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, इसका नॉइस इशू बंद हो जाएगा परमानेंट, आप लोगों का सोल्यूशन गाइस। ठीक है गाइस, इस मशीन के अंदर काफ़ी चीज़ें हैं जो आप लोगों को मैं बताना चाह रहा हूँ। ठीक है गाइस, तो आप ये जब वॉशर लगा दोगे तो ये लगाने के बाद आपकी मशीन का साउंड प्रॉपर तरीके से बंद हो जाएगा गाइस। ध्यान से सुनना गाइस, आप ये वॉशर लगा दोगे प्रॉपर तरीके से गाइस, साउंड इसका बंद हो जाएगा, फिर ये वो नॉइस कभी नहीं आएगा। इससे क्या होगा, आप भी सर्टिफाइड रहेंगे, कस्टमर को भी सर्टिफाइड कर सकते हैं कि सर अब नॉइस इशू नहीं आएगा। आप आए, खोला, पैक करा गाइस, उनके सामने आपने 3 वॉल्यूम कम करे, 1 वॉल्यूम में मशीन चला दी कि हाँ स्पीड कम है गाइस, सर एसी ओके चल रहा है। कस्टमर तो सर्टिफाइड हो गया, हाँ ठीक चल रहा है। आप बाहर गए, वो दोबारा कॉल आ गया कि हाँ सर एसी आवाज दोबारा कर रहा है, तो वो कस्टमर भी सर्टिफाइड नहीं होगा आपसे, ना आप सर्टिफाइड हो जाओगे। तो ऐसा काम करके दीजिए, कस्टमर भी सर्टिफाइड हो और आप भी हो। ठीक है गाइस, तो ये वॉशर ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये प्रोजेक्ट जो हमारा जो भी BRV मशीन है, प्रोजेक्ट वाले बंदे हमारी टीम लगाती है, तो वो तो लगाते नहीं है, ये बाद में आप लोगों को लगाने को मिलता है वॉशर, कंपनी से मिलते हैं। अगर डाइकिन की कंपनी है, डाइकिन की मशीन है, डाइकिन प्रोवाइड करती है इन चीज़ों को, तो ये आपको फिक्स करना है गाइस। तो जो भी मेरे प्रोजेक्ट वाले भाई हैं, और दूसरी चीज़ ये है, हमारी ये सीलिंग है, मान लीजिए आप ये सीलिंग है, ये सीलिंग है, ये सीलिंग है, ये सीलिंग, इस सीलिंग से आपको मशीन को 30 mm नीचे रखना है गाइस। ठीक है गाइस, 30 mm इधर से, 30 mm चारों तरफ से, 30 30 30 30
सब तरफ से आपको 30 mm नाप लेना, क्योंकि ज़्यादा मशीन अंदर होगी तो भी दिक्कत देगी, बाहर होगी तो भी दिक्कत देगी गाइस। तो कंपनी हमें सजेस्ट करती सिर्फ 30 mm, जो हमें सजेस्ट करती है सीलिंग से 30 mm, समझ गया। ये हमारी 4 सीलिंग की किनारी है, इससे 30 mm आपको नीचे करके ग्रिल लगानी है। जब हम बॉडी का फेस टच करेंगे ना, जो वॉशर बारह रहता है, तो कम से कम इसमें गैप आना चाहिए 30 mm गाइस। 30 mm से ज्यादा नहीं होता, हल्का फुल्का सूत वर्क का इधर उधर हो गया गाइस तो कोई दिक्कत नहीं हो, लेकिन 30 mm फिक्स है इसके अंदर, ये 30 mm पे लगती है गाइस। इससे अगर ऊपर नीचे आप लोगों ने लगाया तो नॉइस इशू भी आएगा। आप वॉशर लगा के क्या करोगे, आप यहाँ पे 30 की जगह 50 mm पे मशीन ऊपर जा रही है, इधर नीचे आ रही है, तो मशीन जब प्रॉपर फिक्स नहीं होगी कहीं तो आवाज करेगी। बैलेंसिंग पे मशीन रहेगी, चारों कोने फिक्स रहेंगे इसके, 30 mm पे ये, 30 mm पे ये, 30 mm पे ये, 30 पे ये गाइस। अगर तीनों 30 mm पे रहेंगे तो ये आपकी मशीन प्रॉपर वर्क करेगी, ठीक है गाइस। ये छोटी सॉल्यूशन नहीं है। बहुत लोग ये सोचेंगे कि हाँ बकवास कर रहा है, लेकिन ये बकवास नहीं है गाइस, काफी अच्छी चीज बताई है, लॉजिक वाली चीज है। क्योंकि मुझे आज ये खुद नॉइस इशू बंद करने में पूरा दिन लगेगा गाइस, बंद करते करते कम से कम 2 से 3 घंटे मेरे खराब हो गए इस नॉइस इशू में। बहुत से ऐसे टेक्नीशियन नॉइस इशू बंद नहीं कर पाते, नॉइस इशू कभी मशीन में आ जाए तो दिक्कत ही दिक्कत है, ठीक है। तो इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, अपने भाई को सपोर्ट कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आगे तक ले जाइए, कि जिससे आगे भी टेक्नीशियन किसी को दिक्कत ना आए। क्योंकि देखिए कोई हमारा तो क्या है सर गाइस, बेंडर का काम है, हमारे पास तो डाइकिंग की टीम में बहुत है, हम अपना काम कर लेते हैं। और कोई किसी के पास नहीं है जिन्होंने प्राइवेट काम लेते हैं, तो ऐसी दिक्कत आती है तो उनको सीधी बात है ये वॉशर सजेस्ट कीजिएगा, वॉशर लगाने के बाद आपको सॉल्यूशन हो जाएगा। लेकिन आपको पहले मशीन खोलनी है, प्रॉपर चेक करना है उस चीज़ में क्या दिक्कत है, ठीक है। क्योंकि आप कहीं वॉशर लगा दो वाई नॉइस किसी इशू की और किसी और चीज़ का हो तो वो दिक्कत वाली चीज़ है, ठीक है गाइस। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। और यूट्यूब चैनल है मेरा, उसको लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फेसबुक पे पेज है मेरा, इंस्टाग्राम पे पेज है मेरा, इंस्टाग्राम के मेरे पास लिंक है उसमें, तो यूट्यूब का भी लिंक है उसमें, फेसबुक पर भी है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं, जय श्री राम।